ये जो आप जगह देख रहे हो, ये है हानले मिलिट्री कैंप। कल रात को हमने यहाँ पे बार्जिन कर दिया था। कोई वहाँ पे आस-पास नहीं था जिनकी परमिशन हम ले सकें, तो हमारे पास कोई और चारा नहीं था सिवाय कि यहाँ पे हम लोग रह लें। सुबह 7:30 को यहाँ के जो मेजर हैं, वो हमारे रूम के बाहर आए। हमने उनको हमारी पूरी कहानी बताई। उन्होंने हमसे एक इंसिडेंट रिपोर्ट लिखा कर ली, एक अपॉलजी लेटर लिख कर दिया हमने उनको। वेल दे वर क्वाइट कोऑपरेटिव, दे एंश्योर्ड दैट वी वर सेफ एंड साउंड। Have a wonderful start to this beautiful day. अब हमने जस्ट ब्रेकफास्ट ख़त्म किया है। बाइक में भी फ्यूल हम लोगों ने फ्यूल अप कर लिया, सबकी टैंक्स फुल है। विशाखा के जो जेरी कैंस उसमें फ्यूल नहीं भरा है, ज़रूरत नहीं है, खामखा बाइक की वेट बढ़ाने का कोई रीज़न नहीं है। सो आई बी कम बैक ऑन द वे टूवर्ड्स ले। येस, हम लोग आज ले जा रहे हैं। सो आज का जर्नी जैसे मैंने आपको कल बताया बहुत ही लंबी होने वाली है। तो यहाँ से हानले से हम उमलिंगला जाएंगे, फिर वहाँ से यहाँ पर आके वापस रिफ्यूल करेंगे, तब वो जेरी कैंस भरेंगे एंड देन विल गो टू ले। सो विश इज़ लक बिकॉज आगे का रास्ता शायद पहले के 25 किलोमीटर्स बहुत ऑफ रोड है। अभी जितना ऑफ रोड हमने कुछ पिछले दिनों में किया, आई स्वेयर आई कैन गो एनीवेयर ऑन दी अर्थ। जो आप कुछ जो भी बोलो, ये इंसान देख रहे हो, सो कुछ छू गया है। ये विकास मैं बोलूँ इसमें चला। हाँ। सो विकास नदी में बहते बहते बच गया। सो मतलब हम लोगों ने भी ऑलमोस्ट गिव अप कर दिया था बिकॉज वो नदी का नहीं मैंने तो बाइक को लेके बाइक को मैं बोलने वाला था बिकॉज दो मिनट होते ना, हमें उसको बोलना था बाइक छोड़ दे उसको, उतार बाइक। सेकंड मिनट भी नहीं, सेकंड दो सेकंड बिकॉज वो फोर्स इतना था ना, कोई कार को भी आंखों सामने फ्लैश आ गया कि हाँ भाई मैं गया पूरे घर वालों की तस्वीरें सामने आ गई। सो नहीं अभी हम लोग हंस रहे हैं, बट वो टाइम पे हमारी इतनी फटी हुई थी गाइस। मतलब अभी ये तो हम बाइक से एक जस्ट पहले जहाँ पे हम फंसे हुए थे उसके पहले एक कैंपर वो अटक गया था नदी के अंदर, वो क्रॉस नहीं कर पाया था। तो इमेजिन करो कितना फोर्स होगा उस पानी को। सो वो सब हम कर चुके हैं। सो आई थिंक उमलिंगला शुड बी लाइक अ लिटिल ईजियर फॉर अस। वेल विल नॉट वेस्ट मच टाइम। हम लोग यहाँ से अभी निकल रहे हैं। you'll get to see that now. Here we are. We've reached at नुरबुला टॉप 17,328 feet. हम लोग इसका मतलब है कि सही रास्ते पे है। And here these guys are. तुम लोग रुक के फोटो वीडियो निकालना, ये निकलना है ऐसे। Try to be as quick as possible on these roads. उधर ही अपन थोड़ा सा अपने कंट्रोल में ला सकते हैं, तो फिर अपने को अंधेरा हो गया ना वो मिट्टी वाले रास्ते पे। तो ब्रिज आपको दिख रहा है, ये यूटर्न है, आप सीधा नहीं जाना, आपको ध्यान देना है। दिस ब्रिज यू हैव टू टेक एंड गो राइट, तब जाके आप उमलिंगला के पास जाते हो। यहाँ पे ऐसा लिखा हुआ है डेमचोक, ये लैंडमार्क है डेमचोक के लिए राइट। अगर आप सीधा जाओगे तो आप जाओगे न्योमा। यश न्योमा के लिए यहाँ से रोड है स्ट्रेट, न्योमा के लिए स्ट्रेट रोड है, पर लगेज लेके आना चाहिए था। 112 किलोमीटर, 16 और 12 किलोमीटर्स, 116। सो अच्छा निकलते थे वहाँ पे बाहर अपन। ये इतना घूम के 105 होगा, उससे जब 116 में न्योमा। लोग ने बता रहा था ये रोड से काफी खराब रहेगा। Is it? Yes. Okay. All right, cool. So we 27 kilometers from and this is what it says here, gateway to Umlingla. और ये ऐसा कुछ है बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन का। ब्रो कैफे भी यहीं पे है, हाईएस्ट कैफेटेरिया। वेलकम टू वर्ल्ड्स हाईएस्ट मोटरेबल रोड। आई डोंट नो, समहाउ आई फील सैड, थोड़ा सा नॉस्टैल्जिक हो रहा है क्योंकि खारदुंगला 3 बार हम लोग कर चुके हैं। एंड नाउ व्हेन आई नो खारदुंगला इज नो मोर द टॉलेस्ट और द हाईएस्ट मोटरेबल रोड, नाउ इट्स Umlingla. Well, this is our first time here, something new to achieve. That gives us kick. In fact, I think for all the bikers or the one who wants to reach there, summit the pass, that's the kick, the feel of achievement.
एंड दिस इज हाउ इट लुक्स. ये इसको स्क्रीनशॉट करके रखिएगा अगर आप प्लान कर रहे हो तो दिस फुटेज को स्क्रीनशॉट कर लीजिए. दिस इज हाउ इट्स गोना लुक. ये यूटर्न है, यहाँ से आपको ऊपर जाना है. दिस इज हाउ. चक्कर आ रही है. तुला मेरा चक्कर आ रहा है? ऑक्सीजन देगा, उतर जा. ऑक्सीजन का तो मत ही डुल्ला पन खाली एक जगह पे तो ऐसा भी हुआ ना डोज ऑफ वो. ऑलराइट, विकास को थोड़ा डिज़ फील हो रहा है. वो नहीं ये में से वो होता ही है टेंशन. मेरे को भी अपन जब भी वो पास पे थे ना तो मुझे भी ऐसा आंखों के सामने ये हो रहा था. इसके लिए मैं जूस पिया. आंखें बंद हो रही है ना. हाँ तू बैठे रहे, गाड़ी भी बैठे रहे, मत उतर बहुत खाली एनर्जी वेस्ट मत कर. बैठे रहे, ले ले और जूस पी ले. पहले जूस मार ले पहले. सर जूस मार ले, थोड़ा अच्छा लगेगा तेरे को. सांस की दिक्कत नहीं हो रही है? सांस की होती ही नहीं है. एएमएस बोलते हैं उसको. ऑक्सीजन लेवल तेरे ब्रेन को ऑक्सीजन कम मिल रहा है अभी. And look at this. This says you are now higher than Everest, the Everest base camp. What a moment of proud. You can see this. यहाँ पे तो क्लाउड देखने कितने बारिश की. इधर देख. Here it says you are 500 meters from the world's highest motorable pass, and I can see already वहाँ पे उमलिंगला हम आ चुके हैं. उस तरफ तो तूफानी चल रहा है मुझे लग रहा है. बाकी पहुँच हम गए. We not spend much time here. ये फटाफट फोटोज रील्स जो लेना है करनी पड़ेंगे यहाँ से बिकॉज ना बहुत चल रहे हैं हम लोग यार. इतना सब ऊपर आ रहे हैं ना. Oxygen Cafe, oh my god, there is an Oxygen Cafe which is a very nice initiative. Very nice, very nice. Welcomes you to Umlingla, which is 19,024 feet. Hi, नीचे बैठ जाओ उधर, बैठ जा. Motorable pass in the world. मैं क्यों गाड़ी के ऐसे फिर गाड़ी के. हाँ एक लाइन से लगाएंगे. हाँ चलेगा, but we'll not waste time here. We leave. Look at that. The wind is too much. So here we are finally, and they have an oxygen cafe. अगर आपको ऐसा लगता है breathlessness हो रही है तो आप वहाँ जाके ऑक्सीजन इनहेल कर सकते हो. मुझे अभी तो हो रहा है AMS थोड़ा बहुत, बट ठीक है हम लोग ज़्यादा देर यहाँ नहीं रुकेंगे. जैसे हम डिसेंड करेंगे आई एम श्योर वी विल स्टार्ट फीलिंग बेटर. सर ना फोटो किया जी कौन तो ऑक्सीजन कैफे लगी.
द गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड की सर्टिफिकेट है यहाँ पे उमलिंगला थ्रू द इयर्स फोटोज़ है and then they have the certificate here and photo. Wow, such a moment of pride. Before 2017 you see how it looked and 2018, 20 and 2021 was called. So we are in the world's highest cafe. अभी जस्ट हमने हमारी चाय ख़त्म की है. वेदर तो वैसे ही बहुत बहुत अनप्रेडिक्टेबल हो रहा है. There's no point we waiting here. In fact ये कैफ़े भी बंद हो रहा है. It's just 3 o'clock now and we'll leave from here. Well you get chai and other things here also. आपको जो भी लगता है आप क्विकली बाइट लेके यहाँ से निकल सकते हो. I would not recommend to sit here and eat where you are losing on your oxygen. It's better you go down and then take a break. Alright, so we'll click some pictures and then we'll go down. इतना भागम दौड़ी हम लोग जो कर रहे हैं ना धड़ पेड़ वो नहीं करना चाहिए. सीधा ऑक्सीजन रूम में आ गए. बट इसको लेने के बाद विद इन अ मिनट आई थिंक आई फील गुड. बट अपडेट ऑन द टाइम पिक स्क्वाड इट्स 5:51 राइट नाउ एंड टाइम पिक स्क्वाड इट्स 3:22. मतलब मुझे बता रहा है चाइना का टाइम, विकास को बता रहा है यहाँ का टाइम. दैट्स द कैच. तो यहाँ से एक लाल पहाड़ दिखता है, वो लाल पहाड़ के पीछे ही दैट्स चाइना. अपनी इच्छा है क्या ही बताए इनको. ठीक है हाँ बट ज़्यादा ये नहीं. यहाँ पर हम चारों जन बैठ गए ऑक्सीजन लेते हुए. व्हाट्सअप अरे अपन आपसे भी यहाँ पे यस मज़ा आ रही है. मेरे को ये नहीं लगा कि हमको 3 घंटा लगाया आने में. नहीं वी केम फास्ट ना. कम लगा बहुत 15 मिनट ना. Let's move दादाजी. गणपति अप्पा मोरया. चला फोन घेतला फोन ठेवला मी. The weather has become very bad. बहुत snowstorm आ रहा है. Well, it's 6:30 in the evening and we are back in Hanle. Look at the beautiful view. आते टाइम तो पूरी रास्ते भर बारिश मिली है. मैंने रेन पैंट्स नहीं पहने थे. उमलिंगला में तो स्नोफॉल मिला एंड उसके आगे भी तो बारिश मिली बहुत. और रास्ते भी बीच में उसके बाद ख़राब थे तो अभी जाके थोड़े अच्छे रास्ते लगे हैं. तो अभी फ्यूल भरते हैं हम लोग, उसके बाद फ्रेश होते हैं थोड़ा सा एंड फिर ले जाने का कि नहीं जाने का ये हम लोग तभी डिसाइड करेंगे. वेल सो आज का दिन हम यही ख़त्म करते. प्लान तो कुछ ऐसा था कि हम लोग यहाँ से सॉरी लाइट इस तरफ से. तो प्लान तो ये था कि हम लोग यहाँ से जाएंगे ले. वेल कोई चैलेंज तो नहीं था, कर सकते थे. बट उमलिंगला पे आपने देखा स्नोफॉल हुई. फिर उसके बाद उसके अगली वाली पास पे बहुत फॉग और बारिश हो रही थी. तो थोड़ा सा ज़्यादा हो गया. एंड कल रात को भी हम लोग हार्डली कुछ 3 घंटे के लिए सोए थे बिकॉज ऑफ जब हम हार्डली लौट रहे थे तभी भी वो रिवर क्रॉसिंग्स एंड नॉट. सो इट वाज जस्ट एडिंग अप. सो वी थॉट ऑफ नॉट स्ट्रेसिंग आवरसेल्व्स. हम लोग ने एक होम स्टे है यहीं पर हानले में, मिल्की वे होम स्टे ऐसा कुछ करके है. एंड बहुत सारे बाइकर्स हैं हानले में फ़िलहाल. सो मैक्सिमम होम स्टेज तो फुल थे. आज भी हम लोगों ने सोचा कि मिलिट्री कैंप में जाके रुकते हैं बट देन थोड़ा ज़्यादा हो जाता था. सो वी केम हियर, वी स्टेइंग हियर नाउ एंड विद दैट आई वुड लाइक टू एंड माय वीडियो. अगर आपको पसंद आया तो डेफिनेटली लाइक करिएगा और आप चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करिए एंड डू शेयर इट विद योर फ्रेंड्स एंड योर फैमिली. सी यू, गुड नाइट. हम लोग जो है वो यहाँ पे रुके थे. दिस इज गेस्ट हाउस. एक ही रूम अवेलेबल था यहाँ पे पूरे इसमें. व्हाट्सअप तो पूरे इसमें कोई हानले में जगह नहीं मिल रही थी हमको. सो दिस इज मिल्की वे गेस्ट हाउस. हम चारों यहीं पे बैठे हुए थे. ये बेड है, ये मेरा है, मैं यहाँ पे था और वो विशाखा का है. विशाखा वहाँ थी, यहाँ विकास यश यहाँ पे था. ये सामान हम लोगों ने ऐसे डंप किया हुआ है. चार्जिंग स्लॉट्स कम थे तो बट ठीक है, हमको कल एक रात ही वहाँ पर गुजारनी थी. सो नाउ वी लीव फ्रॉम योर टुडे वी गोइंग टू ले एंड वहाँ पहुँचते ही हम आपको अपडेट करेंगे कि हमारे उसके आगे की राइड का प्लान क्या है. वो हम जा रहे हैं क्या?
विकास गुड मॉर्निंग भाई, निकलना है यहाँ से क्यों रुकना है यहीं पे? नहीं बोलता है पता नहीं यार, बस वो रिवर क्रॉसिंग करनी है फर्स्ट वाली। बिठा के करवाओगे। guys, so let's have a wonderful start to this beautiful day. दिन तो काफ़ी लेट शुरू हुआ हमारा. वी woke up at around 8 o'clock. 7 का अलार्म मैंने लगाया था, बट मैं उठा था, फिर मैं सो गया था. And we already geared up now. आज का टारगेट है ले. Do you guys think we'll be able to make it today? Oh to Leh? yes. Okay. Oh yes. Oh yes. और बिकॉज ऐसे हो रहा है कि हम लोग डिसाइड कर रहे हैं पर हम वहाँ पे पहुँच नहीं पा रहे. नॉट दैट वी कांट राइड, बट कंडीशंस ही ऐसे हो रहे हैं. कंडीशन से कुछ ऐसे हो रखे हैं कि आगे जाने में दिक्कत हो रही है. सो yesterday we stopped at that general store. We were discussing on should we go ahead or no. फिर हमने सोचा कि पिछले 3 दिनों से हम लोग अच्छे से सो नहीं रहे थे, रेस्ट नहीं ले रहे थे. So we thought of just taking a halt here and we stayed at this Milky Way guest house. For now we leave from here. आगे कुछ वाटर क्रॉसिंग से छोटी है. आते टाइम तो अंधेरे में पता नहीं चल रही थी. इतनी बड़ी नहीं है, छोटी सी है. सो वंस यू क्रॉस दैट आगे पूरा मक्खन जैसा रोड है. ले में अभी इट्स 12. व्हाट्स द टाइम बाय द वे? मक्खन पे फिसलते हैं। 12 मक्खन पे मक्खन पे फिसलते हैं हम लोग. अभी 12 बज रहे हैं, तो अभी टारगेटिंग समय अराउंड 7 o'clock. 7 तक पहुँचेंगे. 7 तक पहुँचेंगे ले आराम से. ओके लेट्स सी इफ यू मेक इट. 9 बजे तक. शाम की सुबह के वो बता देना. 5 सेकंड सीधा लेके. शाम की सुबह के 7 बजे वो भी. हाँ वो ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि ऐसे हो रहा है बहुत जगह पे हम लोग सुबह पहुँच रहे हैं 3:30-4 बजे. सो टुडे आज तो हम लोग पहुँच ही जाएंगे 7 बजे तक बिकॉज रोड्स अच्छे इसके लिए. Welcome to unrealization. We came prepared to kill the operation. It ain't fair, but I feel it with the nation. To raise the flag and do the preparation. Welcome to reality. There's no way back. छोटा सा ब्रेक हम लोग यहाँ पे ले रहे हैं बिकॉज व्यू ही बहुत ज़्यादा अच्छा था. ये जो सिंधु रिवर है उसके साइड में हम लोग रुके हुए हैं. एंड उसके पहले बहुत ख़राब पैच था. इंडस और सिंधु. सिंधु का इंडस जॉइन हो गया. ओके सो जैसे विकास और विशाखा की एंड यश के इन्फॉर्मेशन के हिसाब से ये जो है वो सिंधु और इंडस जहाँ से कहीं मिलती जुलती हैं वहीं से ये इंडस रिवर है बाय द वे. सो ये लोग ऐसे रेस्ट कर रहे हैं यहाँ पे. यश इज़ रिलैक्सिंग इन द shadow of his Himalayan and Vishaka is relaxing in the shadow of her Himalayan. विकास बिजी है रील निकालने में और ये रील का BTS मेरे पास है. सो या इट्स अ गुड प्लेस. मुझे रेनकोट निकालने के बहुत गर्म हो रहा है अभी. बहुत ही शांत जगह है. हम लोग थोड़ी मस्ती कर रहे थे अभी यहाँ पर, बट देन थोड़ा सा यहाँ भाग दौड़ की तो फिर बहुत ज़्यादा मुझे ब्रेथलेसनेस होने लगा. सो आई जस्ट गेट ऑल दीज थिंग्स ऑफ माई सेल्फ. जो भी आ रहा है. एक बहुत ही अच्छे ब्रेक के बाद हम लोगों ने वापस राइड शुरू कर दी है. रास्ते अभी बहुत ही साफ और टामैक है पूरा. सो आई अज्यूम कि हम लोग थोड़ा अच्छा खासा स्पीड मेंटेन कर सकते हैं. इसके ऊपर टर्न्स है बट दैट्स मैनेजेबल. ये रास्ता बहुत ही ब्रॉड है. किसी भी ETA बता रहा है 9:30 बजे राइट यश? 9:15 बता रहा है लेक का. बट लेट्स से अगर हम 9 के पहले पहुंच पाते हैं तो इफ़ यू डोंट टेक एनी अदर ब्रेक आई थिंक वी शुड बी एबल टू डू इट. ये इंडस रिवर जो है वो ऐसा पैरेलली मतलब रास्ते के साइड से ही बह रही है. बट पानी थोड़ा ब्राउन कलर है, इसका मतलब इसका जो फ्लो है बहुत ज़्यादा फास्ट है. और बाय द वे नदी पाकिस्तान से आती है. जस्ट अ गुड टू नो इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए. Welcome to reality.
तू जा दी और ये यश भाई अपने रफा फिर वो आप वापस वो चलाओगे गाड़ी तो नाउ दिस विल बी समझो पहली वाली 10 सेकंड में पहुंची थी अभी आपकी गाड़ी 9 सेकंड में पहुंची एंड